मुजफ्फरपुर जिले के नगर एवं सदर थाना के पुलिसकर्मियों के ऊपर लोगों ने किया पुष्प वर्षा। इस दौरान सदर थाना एवं क्यूआरटी पुलिस पर सदर थाना क्षेत्र स्थित फर्दोगोला एलपी शाही कॉलेज के समीप स्थानीय लोगों ने इस कोरोना महामारी के घड़ी में पुलिस की कार्यशैली को देखकर लोगों ने पुलिस कर्मियों पर फूल वर्षा कर उनका भव्य स्वागत किया। वहीं इसी कड़ी में नगर थाना क्षेत्र स्थित सूतापट्टी कपड़ा मंडी में स्थानीय वार्ड पार्षद संजू केजरीवाल के द्वारा भी नगर थाना के पुलिसकर्मियों पर फूल वर्षा कर उनकी कार्यशैली की सराहना किया और पुलिस कर्मियों का भव्य स्वागत किया।